हेलो एवरीवन, वेलकम टू एम ऑफ सक्सेस। दोस्तों, इससे पहले वाली वीडियो में, लास्ट वाली वीडियो में हम लोग जो है कुछ बुक्स के बारे में देखे थे जो आपका बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग से रिलेटेड बुक के बारे में बताया गया था, जिसमें से आपको निमी पैटर्न के बुक के बारे में बताया गया था। तो अगर आप अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं, अभी लगभग 30 to 35 डेज़ है आपके एग्जामिनेशन CBT 2 में। तो अगर आप अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप जो है नीचे लिंक में, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप उस वीडियो को जाके जो है देख सकते हैं। और उसके बाद क्वेश्चंस आ रहे थे, बहुत से लोगों ने क्वेश्चंस किया था कि सेट प्रैक्टिस के लिए कौन सा बुक परचेस करना चाहिए, क्योंकि मार्केट में तभी कोई बुक उपलब्ध नहीं था। ये हमारे होम टाउन में कल ही बुक ये आया है, तो आज जो है आपको ये वीडियो मिल जा रहा है। तो इसी तरह आपको जो है लगातार जो है अपडेट मिलते रहेंगे। अगर और भी कुछ जो है एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई बढ़िया बुक आता है तो वो आपको जो है वो वीडियो आपको मिल जाएगा। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए इस बुक के बारे में बात करते हैं, क्योंकि आपको जो है टाइम मैनेजमेंट के लिए सेट मारना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। आपको डेली जो है अभी एक सेट लगाना होगा अगर आप जो है अच्छे से टाइम मैनेज करना चाहते हैं एग्ज़ाम में, तो ठीक है। तो इस बुक में बेसिकली 26 सेट्स दिया गया है और इस सेट में आपको जो है नंबर ऑफ क्वेश्चंस 100 मिलने वाले हैं। तो आपका ये जो CBT 2 का पार्ट ए में पूछा जाएगा, जिसमें से आपको मैथ, रीजनिंग, बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग और करंट अफेयर जो है आपसे पूछा जाएगा। तो इसमें टोटल आपको मिलेगा 26 सेट है और इस सेट में आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस 100 मिलने वाला है। अब इसमें क्या क्या कंटेंट है तो देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे क्या है, मैथ्स। सबसे पहले मैथ्स की बात करते हैं। अब इसमें मैथ्स किस लेवल का दिया गया है, ठीक है। तो आपका जो है, आपने जो है पार्ट ए में CBT 1 में जो भी एग्ज़ाम दिए थे या फिर जितने भी शिफ्ट हुआ था CBT 1 में, उसके लगभग मैथ्स के क्वेश्चंस को इसके अंदर जो है कवर किया गया है, ठीक है। तो इससे आपका काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि आपको भी पूरा अच्छे से पता चल रहा है कि रेलवे किस पैटर्न पे जो है आपसे क्वेश्चंस पूछ रहा है। तो CBT 1 का टोटल मैथ्स का क्वेश्चंस, लगभग सभी शिफ्टों का मैथ्स का क्वेश्चंस आपको जो है इस बुक में मिल जाएगा, जो हर सेट में जो है कुछ कुछ क्वेश्चंस करके कवर किए गए हैं। अब बात करते हैं हम लोग बात करते हैं कि रीजनिंग का भी जो भी आपसे क्वेश्चंस पूछा गया था, क्योंकि इस बार आप खुद देखे होंगे कि रीजनिंग का काफ़ी पैटर्न चेंज हुआ था, कंक्लूजन के क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा आ रहे थे। तो उस सारे शिफ्ट का क्वेश्चंस जो है आपको इसमें मिल जाएगा। तो अगर आप ये सेट अच्छे से मार लेते हैं, 26 सेट टोटल लगा लेते हैं, तो आपके एग्ज़ाम में जो है टाइम मैनेजमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है ये आपके मदद करेगा। तो आप जो है इस बुक को जो आराम से परचेस कर सकते हैं डेली एक सेट लगाने के लिए। उसके बाद हम लोग बात करते हैं बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग का। तो देखिए, बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग का उतना भी अच्छा जो है इसमें कलेक्शन नहीं मिलेगा आपको, उतना भी अच्छा क्वेश्चंस नहीं मिलेगा आपको, लेकिन फिर भी तो आपको सेट मारना है। तो अगर आप टाइम मैनेजमेंट अच्छे से करना चाहते हैं तो आप इस सेट को लगा सकते हैं। हाँ, ऊपर ही ऊपर क्वेश्चन दिया गया है बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग का, तो इससे आपको जो है कोई नुकसान नहीं होने वाला, फ़ायदा ही होगा अगर आप इस सेट को मारेंगे तो। उसके बाद यहाँ पे क्या चीज़ है कि करंट अफेयर, तो जनरल से जो करंट अफेयर पूछ हुआ है नॉर्मल, जो विद इन 2 to 3 मंथ, तो वो सारे क्वेश्चंस जो आपको इसमें मिल जाएंगे। ओके, तो आप इस बुक को आराम से परचेस कर सकते हैं। अब जो है पिछले वाले वीडियो में बहुत लोगों को क्वेश्चन आ रहा था कि हमारे होम टाउन में ये बुक नहीं मिल रहा है। तो देखिए, आप इस बुक को परचेस करने के लिए आप ऑनलाइन परचेस भी कर सकते हैं अगर आपके होम टाउन में ये बुक उपलब्ध नहीं है तो रुकमनी आप ऑनलाइन कैसे परचेस कर सकते हैं, www.rukmaniprakasan.com या फिर www.bookready.in। तो ये दो वेबसाइट है, इससे जो है आप ऑनलाइन बुक को परचेस कर सकते हैं। तो अगर आप ये बुक परचेस करना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी परचेस कर लीजिए, या फिर आपके होम टाउन में जो है आपके ये बुक उपलब्ध होंगे तो आप वहाँ से भी जो है आपको आपके नज़दीकी दुकान से, नज़दीकी स्टोर से जो है आप बुक को खरीद सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं कि अगर आप ये बुक नहीं परचेस कर पा रहे हैं, किसी तरह का आपको प्रॉब्लम हो रहा है, आपके होम टाउन में उपलब्ध नहीं है, या फिर ऑनलाइन परचेस करने में कोई प्रॉब्लम हो रहा है, तो देखिए इसमें 26 सेट है। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए, जिसका लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और डेली जो है आपको 9 से 10 के बीच में, डेली रात में 9 से 10 के बीच में आपको जो है एक सेट का PDF दे दिया जाएगा। इससे एक सेट का PDF जो है डेली आपको जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा 9 से 10 के बीच, ठीक है, रात में 9 से 10 के बीच में। तो आप वहाँ से भी जो है इस
से जो है आप सेट लगा सकते हैं। तो अगर आप बुक परचेज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। डेली आपको 9 से 10 में आपको एक सेट का PDF मिल जाएगा, ठीक है। तो अब इससे ज़्यादा मैं और कुछ नहीं कर सकता हूँ आप लोगों के लिए। आप लोग बस अच्छे से अपने तैयारी में लगे रहो। किसी तरह कोई प्रॉब्लम होगा तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, उसका रिप्लाई जो आपको मिल जाएगा। ओके, तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ना नहीं भूलिएगा। ओके, तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।